एक नाम और चला है अभी हमारे रीवा जिला में, सिस्टम बोलते हैं। कोरेक्स सिस्टम ये क्या होता है? ये कोरेक्स को सिस्टम नाम दिया है। सॉल्ट। किसी को हमारे समझ पास में नहर है, वहाँ पानी नहीं है, कोरेक्स की शीशियाँ भरी हुई हैं, आप जाके देख सकते हैं। पूरे रीवा जिला टोटल में फटा कोरेक्स का हुआ। व्यापार है, यहाँ का प्रशासन लुल है। एक बूंद पानी नहीं है, लेकिन कोरेक्स निकालेंगे तो कम से कम एक बाल्टी एक बूंद करके मिल जाएगा रीवा में आपको। यही हाल मची हुई है। मतलब क्या यहाँ लोग नौजवान कोरेक्स का नशा बहुत ज्यादा करते हैं। ज्यादा से कर रहे हैं। नौजवान हमारे बिन क्षेत्र का बर्बाद हो चुका है। ये यहाँ के जो नहीं, तो जिला प्रशासन कुछ कार्रवाई नहीं करता कोई कार्रवाई नहीं भाई साहब। उनको कमीशन चला जाता है ना। उनको कमीशन चला। बिल्कुल सर, महीने का, हफ्ते का, हफ्ते का, महीने का, रोज का। अच्छा एक एक करके। सर मैं युवाओं की बात करना चाहता हूँ। नहीं पहले कोरेक्स पे बात करूंगा मैं। कोरेक्स युवाओं से जुड़ा मामला है। क्या बोलते हैं आप लोग? सिस्टम है। सिस्टम है। हाँ चाचा, आप भी कुछ बोलना चाहेंगे? उसी को सिस्टम है बोलते हैं यहाँ। तो क्या मतलब कैसे वो पूरी सीसी पी लेते हैं? क्या करते हैं? पूरी शीशी सर है नहीं तो मैं बचपन अरे पीता नहीं, नहीं हूँ, लेकिन मेरे को मालूम है कैसे पीते हैं। कैसे मतलब? दो तो वैसे ही कर देते हैं। अरे ऐसे ही एक बार में घुट जाते हैं पूरी पूरी की पूरी। नहीं पिएंगे तो सोएंगे ही नहीं। नहीं पियेंगे तो सोएंगे नहीं। सोएंगे नहीं नहीं। सोएंगे। अच्छा भाई साहब इधर आइए। हाथ पैर कपता है। 16-18 साल की उम्र के जी क्या नाम है आपका? मेरा नाम रोहित तिवारी है। तुम्हारे हाथ तो नहीं कांप रहे हैं? दिखाओ। अरे बिल्कुल फ्रेश है। तुम कोरेक्स नहीं पीते हो? नहीं पूछ लेना चाहिए। तो आपने भी सुना है ऐसा कि लोग कोरेक्स पीते हैं? मैं तो सतना डिस्ट्रिक्ट को हूँ, मैं तो अभी नहीं सुना हूँ, पर अब भाई सब बता रहे हैं तो हो सकता है। क्या कह रहे हैं? तलाशी लीजिए, 1-2 लोग के जेब में मिल जाएगी अभी। अच्छा सब लोगों ने जेबें भी टटोलनी शुरू कर दी। तो ये एक बात बताइए, जो खास तौर पे बड़े उम्रदराज लोग हैं, जैसे शिक्षक हैं, ये हमारे सब सम्मानी लोग, इतना कोरेक्स का नशा है, तो आप लोग जनप्रतिनिधियों पे, प्रशासन पे कोई दबाव नहीं बनाते इस पे कार्रवाई हो? नहीं बनाया जाता है, लेकिन कोई असर नहीं पड़ रहा है सर। कोई ऐसा नहीं। ऐसा कुछ जैसे वहाँ एक भाई साहब कह रहे हैं कि आप नहर में तलाशेंगे तो जी, तो आप ही को भाई साहब कह रहा हूँ, आप ही को भाई साहब कह रहा हूँ कि नहर में तलाशेंगे तो पानी कम मिलेगा, कोरेक्स की बोतल ज्यादा कोरेक्स तो ऐसी वैन है मेरे ख्याल से, जी। पर मेडिकलों में क्यों मिल रही है फिर? हाँ सर, नहीं ये तो बैन नहीं है। बताइए। अगर आपको फिजिशियन लिखेगा पर्चे पे तो अब आपको मिलेगी। ओवर द काउंटर ऐसे नहीं। विदाउट एडवाइस फिजिशियन की क्यों मिल रही है दो फिर? तो वो 40 कोरेक्स लिख क्या देगा। क्या क्या? किसी भी फिजिशियन को 20 रुपए पकड़ा दो तो वो 40 कोरेक्स लिख देगा। 20 रुपए में 40 कोरेक्स लिख बिल्कुल सर, गारंटी। अभी ले चलते हैं आप। मजाक है, ये मजाक की बात है। 20 रुपए में कभी कोई फिजिशियन है 40 कोरेक्स नहीं लिखेगा। सच्चाई ये है कि यहाँ पे हर गली, हर मोहल्लों में ऐसी व्यवस्था बना दी गई है कि वहाँ पे कोरेक्स स्टॉक की जाएगी और लोकल मोहल्ले वाइज सप्लाई की जाएगी। वहाँ का जो युवा है जो 15 साल से लेकर के 25 साल 30 साल तक का, वहाँ पे सट्टा भी खेलने में खिलवाएगा, वो जुआ भी खिलवाएगा, यहाँ पे चौपड़ होती वो भी खिलवाएगा, कोरेक्स भी बेचेगा और गांजा भी बेचेगा। ये रीवा शहर का हाल है, ये सच्चाई है। ये क्या नाम है आपका? मैं वैभव चतुर्वेदी। क्या एडवोकेट करते हैं? हूं वकील हैं। जी हाँ। ये बताइए भाई आप लोग, आप लोग भी जरा आगे आ जाइए सब लोग, कि शहर में इतना सट्टा खेल रहा है, इतना कोरेक्स बिक रहा है और कुछ नहीं कर रहे हैं नेता लोग। मंत्री जी हैं आपके यहाँ से तो राजेंद्र शुक्ला सर देखिए, उद्योग मंत्री हैं। इसमें मंत्री या किसी मिनिस्टर का हाथ नहीं कहा जा सकता। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो बिकवाते हैं, पर अगर मेरे शहर में मैं जनप्रतिनिधि हूँ, कोई गलत काम हो रहा है तो उसे रोकना मेरी जिम्मेदारी है ना। ये आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। दिल्ली सरकार ने इसके लिए कदम उठाए हैं। वहाँ की सरकार स्ट्रिक्ट है और कोऑपरेटिव भी है। दिल्ली को छोड़ करके मुझे नहीं लगता कि बाकी जो प्रदेश हैं वहाँ की सरकारें इतनी रुचि जनता पे रखती हैं या युवाओं पे रखती हैं।